जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, अभी आपकी आंखों के सामने में जैसे ही यहाँ पे ब्लोअर से हवा देता हूँ, तो ये एसी चालू हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो ये ब्लोअर है ना, ये डीसी करंट से आउटपुट दे रहा है और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहा है, और पीसीबी के जरिए यहाँ पे आउटपुट हमें प्रोवाइड हो रहा है। बट इससे मिस्टेक क्या होती है, यदि अगर पीसीबी, जो ये वाली पीसीबी आपको नज़र आ रही है, अगर ये गीली है, मान के चलिए यहाँ पे पानी वानी चला गया इसके अंदर, फिर आप गलती से हवा दे रहे हो और ये ब्लोअर घूमता है, तो इससे इलेक्ट्रिसिटी बनेगी और पीसीबी के अंदर पावर जाएगा और शॉर्ट सर्किट की वजह से पीसीबी की आईसी ख़राब हो सकती है। तो कंफर्म हो जाए पहले, अगर इसको घुमा करके सफाई कर रहे हो हवा दे करके या फिर पानी दे करके, तो ये घूमकर इलेक्ट्रिसिटी बनाएगा, तो आप कंफर्म हो जाए कि पहले पीसीबी